अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब लोग खैरोफियत से होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे पीपीएससी टाइपिंग टेस्ट के बारे में और प्रोफिशेंसी का जो टेस्ट होता है उसके बारे में। ये डाटा एंट्री ऑपरेटर, कंप्यूटर ऑपरेटर, असिस्टेंट और जूनियर क्लर्क या कनाल पटवारी या इसके अलावा और भी पोस्ट जो हैं वो उनके लिए भी अब जो है ये टेस्ट कंडक्ट किया जाता है। इसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो है वो टाइपिंग की स्पीड रिक्वायर होती है। किसी पोस्ट में 25 वर्ड 1 मिनट में आपने 25 वर्ड लिखने होते हैं, किसी पोस्ट पे 30 लिखने होते हैं और किसी पे 35-40। तो ये डिपेंड करता है, वेरी करता है, हर पोस्ट के लिए डिफरेंट जो है वो रिक्वायरमेंट्स होती हैं। तो इसके लिए टाइपिंग के लिए सबसे पहले पीपीएससी का थोड़ा सा गाइड कर देंगे टाइपिंग इनकी किस तरह से ली जाती है। ये आपको जो है वो डेस्कटॉप पीसी प्रोवाइड किया जाएगा। उस पर कीबोर्ड आपको जो नॉर्मल होता है वो उस पर आपकी टाइपिंग जो है वो होगी और आपको पहले कहा जाएगा कि आप लोग जो है वो कीबोर्ड को अच्छी तरह चेक कर लेंगे, उसके की जो है वो सारे वर्क कर रहे हैं। तो आपने जब भी इसका टाइपिंग का टेस्ट देना है पीपीएससी का, एक बार आपने मेक श्योर करनी है कि उसका कीबोर्ड जो है उसके जितनी भी कीज़ है वो सारी वर्किंग में है, किसी कीज़ में कोई इशू तो नहीं है। वो कहते हैं पहले कि आप अपनी तसल्ली कर लें, तो ये आपने पहले तसल्ली करनी है। बाद में ये ना हो कि जब टाइपिंग स्टार्ट हो आप कहेंगे जो मेरा तो ये जो है वो बटन वर्क नहीं कर रहा। अगर एक भी की वर्क नहीं कर रहा डेफिनेटली वो आपका इशू बनेगा, वो आपके लिए मसला है। तो आपने पहले अगर सिस्टम चेंज करना है तो पहले कर लें, बाद में वो फ़ायदा नहीं है। एक चीज़ दूसरा इसमें जो है वो कीबोर्ड जो है वो नॉर्मल जो होता है वही कीबोर्ड उसमें यूज़ होता है। मैं आपको चेक भी करवा देता हूँ। डेल का कीबोर्ड जो है वो डेल का कुछ इस तरह से होगा, थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है, वेरी कर सकता है, क्योंकि जब मैंने टेस्ट दिया था पेपर तो इसी तरह का था। क्योंकि अब जो है वो विद द पैसेज ऑफ टाइम अगर मशीनरी चेंज तो नहीं होती, तो ये डिपेंड करता रहता है, लेकिन कुछ इसी तरह का कीबोर्ड होगा। तो अगर आप लोग लैपटॉप जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं तो कोशिश करेंगे लैपटॉप के साथ आप जो है वो कीबोर्ड अटैच कर लें। जो आपका कीबोर्ड है उसको आप लैपटॉप से अटैच करके प्रैक्टिस आपने लैपटॉप पे नहीं करनी, आपने कीबोर्ड पे करनी है। क्योंकि कीबोर्ड पे करेंगे तो आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो इशू नहीं बनेगा जब आप जिस दिन आपका टाइपिंग टेस्ट होगा उस दिन। नहीं तो ये होता है कि आप अगर लैपटॉप पे कर रहे हैं टाइपिंग तो उसके की जो है वो ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं और वो मतलब उनको प्रेस ऊपर से प्रेस हो जाते हैं। जो कीबोर्ड के होते हैं वो थोड़ा पुश करना पड़ता है, उसको टाइम लगता है, उसमें थोड़ा सा टाइम वेरिएशन होती है। तो ये आप लोगों ने जो है वो प्रैक्टिस उसी पे माइंडसेट बना होगा तो आपके लिए आसानी होगी। ये आपको मैं टिप्स बता रहा हूँ क्योंकि मैंने ये एक्सपीरियंस किया हुआ है। अगर आप लैपटॉप से ही करके जाएंगे प्रैक्टिस तो आपकी स्पीड कम आएगी डेफिनेटली वहाँ पे, अगर आपकी कीबोर्ड पे प्रैक्टिस नहीं होगी, क्योंकि नॉर्मली लैपटॉप हर एक के पास है। दूसरी जो बात है ड्यूरेशन की, ड्यूरेशन जो है वो टाइपिंग की वो 5 मिनट आपको टाइम दिया जाता है। 5 मिनट में आपने पैराग्राफ लिखना होता है, जो पैराग्राफ उन्होंने दिया होता है। ये टाइपिंग मास्टर जो है वो जो एप्लीकेशन डेस्कटॉप एप्लीकेशन वो यूज़ करेंगे टाइपिंग मास्टर, वो आप लोग इंस्टॉल भी कर सकते हैं। उसमें भी पैराग्राफ कुछ दिए होते हैं, वो उस पैराग्राफ को यूज़ नहीं करते, वो अपने पास से आपको पैराग्राफ देंगे, उसी से आपको जो है वो कहेंगे ये टाइप करें। उसके बाद पैराग्राफ डिफ़िकल्टी लेवल, इसमें ये होता है कि आपने जो आपको पहले बात बता दी है कि पैरा उन्होंने ख़ुद सेट करना है, तो इसमें कॉमा भी होंगे। ये नहीं होगा कि आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो पैराग्राफ जो है वो सीधा सीधा सिंपल लिखा हुआ है। इसमें डिफ़िकल्ट वर्ड भी होते हैं और कोई कभी कभार वो ईयर भी आ जा सकता है, 1987 है, 1940 है, या इसके अलावा कोई नंबर आ सकता है, कोई सिंबल आ सकता है, कोई उसके अलावा आपने कॉलन, सेमी कॉलन और कॉमा और फुल स्टॉप, ये सारी चीज़ें इसमें पॉसिबिलिटी है, ये आपने अपने माइंड में रखनी है। उसके अलावा जो है वो बैक स्पेस प्रॉब्लम, ये आप लोगों ने इस चीज़ को मद्देनज़र रखना है। बैक स्पेस जो प्रॉब्लम है, अगर आपने कोई वर्ड टाइप कर लिया है और आपने जो है वो
स्पेस का बटन प्रेस कर दिया है और वो बटन आपका आपने कोई करैक्टर गलत लिख लिया, आपने लिखना था एम की जगह पे गलती से जल्दी से आपने एन लिख दिया है। तो अगर आपने स्पेस नहीं प्रेस किया तो आप बैक स्पेस पहले कर देंगे तो आपका वो रिमूव हो जाएगा। अगर आपने स्पेस प्रेस कर दिया तो आपका वो जो है वो रिमूव नहीं होगा, आपने अगला जो है वो वर्ड लिखना है। ये बात आपने ज़हन नशीन कर लेनी है। और टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने के लिए इसकी मैंने एक वीडियो भी बनाई हुई है, मज़ीद भी मैं उस पर बना दूंगा। आपने पहले प्रैक्टिस करनी है, आप कीबोर्ड पे ग्रिप होनी चाहिए, आपकी जो कीबोर्ड है उसके ऊपर अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करें ताकि आपकी जो है वो पहले आपके माइंड में A to Z जो है और सेमी कॉलन ये जो जितने भी उस पर की है उस पर आपकी ग्रिप को शिफ्ट है, उसके बाद जो है वो एंटर है, ये सारी स्पेस है, ये सारी चीज़ें जो बटन आपके हैंड पे ग्रिप होनी चाहिए। तो उसके बाद आप प्रैक्टिस स्टार्ट कर दें। पहले A to Z आप डेली जो है वो 10 to 20 टाइम या 30 टाइम या 40 टाइम लिखें अगर आपकी प्रैक्टिस जो है वो कीबोर्ड पे नहीं है, ताकि आपके माइंड में ये बैठ जाए कि जो ए है वो मेरी किस फिंगर से प्रेस करना है, बी किस से प्रेस करना है और सी किस से। ये कंप्लीट डिटेल के साथ एक वीडियो बनाई, मज़ीद मैं इस पर बना दूंगा इंशाल्लाह। नेक्स्ट हम चलते हैं जी प्रोफिशेंसी की तरफ। तो प्रोफिशेंसी टेस्ट जो है वो PPSC का, उसमें 3 पार्ट होते हैं। प्रोफिशेंसी की बात करें तो प्रोफिशेंसी में 3 पार्ट होते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट होता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की बात करें तो वर्ड में 10 नंबर का MS वर्ड का आपका प्रोफिशेंसी टेस्ट होगा। उसके बाद एक्सेल है 10 नंबर का, ये होता है, और MS पावर पॉइंट ये भी 10 नंबर का होता है प्रोफिशेंसी टेस्ट। इसमें यह होता है कि आपने जो है वो ओवरऑल 30 नंबर का टेस्ट होता है और आपने इसमें पासिंग मार्क्स जो है वो लेने होते हैं। बेसिकली होता तो ये है कि आपने इसको क्लियर करना होता है। इसको ये हो जाता है आसानी से अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो, ये मुश्किल नहीं होता इतना, बस ये आपकी प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है, इजी होता है। तो उसके अलावा नेक्स्ट हम बात करें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की, तो इसमें क्या कुछ हो सकता है। हम लोग जो है वो कुछ चीज़ें जो है वो डिस्कस कर लेता हूँ कि उसमें क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। इसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो है वो पैराग्राफ हो सकता है। वो आपको कह सकते हैं ये पैराग्राफ है, इसको टाइप करें और इसमें फ़लाँ ऑपरेशन जो है वो परफॉर्म करें। आपको एक स्केच दिया होगा, आपने वो परफॉर्म करना होगा। एक चीज़ ये है। दूसरी चीज़ ये है कि पहले से पैराग्राफ जो है वो टाइप होगा, उस पे वो कह सकते हैं कि ये जो वर्ड है इसको स्क्रिप्ट कर दें, इसको सबस्क्रिप्ट कर दें, इसको बोल्ड कर दें, इटैलिक कर दें, और इस पे जनाब फ़लाँ ऑपरेशन जो है वो कर दें, इसको वर्ड आर्ट कर दें, या मतलब हेडर फुटर ऐड करवा सकते हैं, कोई भी चीज़ इस तरह से। ये नीचे देख सकते हैं हम लोग। उसके बाद जो है वो जस्टिफाई का कह सकता है इसमें कि इसको जस्टिफाई कर दें, या लाइन स्पेसिंग हो सकती है। जैसे ये ऊपर वाली लाइन है और एक नीचे वाली लाइन है, ये वाली, और एक ये वाली ऊपर वाली लाइन स्पेसिंग वाली, ये दोनों के दरमियान जो जगह है ये वाली, इसको ये लाइन स्पेसिंग है बेसिकली, कि 2 लाइनों के दरमियान जो है वो स्पेस कितनी है, इसको आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो वो आपको बता देगा। अगर ये चीज़ पूछ रहा है तो वो बता देगा इतनी कर दे, 1 कर दे, 1.5 कर दे, 2 कर दे, 5 कर दे, जितनी भी। उसके अलावा इसमें फ़ॉन्ट साइज़ हो सकता है 8 से जो 8 to 72 होता है ये पॉइंट में। फ़ॉन्ट साइज़ चेंज करवा सकता है, स्टाइल फ़ॉन्ट का चेंज करवा सकता है। उसके अलावा इसमें जो है बोल्ड करवा सकता है, मोटा लिखें, तिरछा लिखें, या अंडरलाइन करें, उसके नीचे लाइन लगाए या वर्ड है। उसके बाद पेज सेटअप, इसमें पेज सेटअप हो सकता है, पेज का साइज़ हो सकता है कि इसका पेज का साइज़ जो है वो कितना होना चाहिए, वो कर दें। पेज मार्जिन कह सकता है कि लेफ़्ट साइड से इतना मार्जिन कर दें, राइट साइड से इतना कर दें। उसके अलावा पेज ओरिएंटेशन है, ये इसके बारे में कह सकता है कि इसकी सेटिंग जो है वो लैंडस्केप कर दें या पोर्ट्रेट। उसके अलावा टेक्स्ट अलाइनमेंट हो सकती है, लेफ़्ट राइट सेंटर, ये इसके बारे में कह सकता है। इंडेंट हो सकता है। उसके अलावा ये इसमें
माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में वो वोकैब अपना वर्ड है, स्पेलिंग चेक है, वो उसके बारे में कह सकता है। तो आपने हर जो चीज़ है इसमें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में उसको आपने गो थ्रू कर लेना है एक एक चीज़। मैंने प्रैक्टिस के लिए इसमें कुछ सैम्पल भी जो है वो प्रोफिशेंसी के टेस्ट ऐड किए हैं, वो आप लोग उसको भी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ है इसमें माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। इसमें जो है वो बेसिकली आपको पता है रो और कॉलम होते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, और कैलकुलेशन और डाटा को समराइज़ करने के लिए और कैलकुलेशन करने के लिए डिफरेंट फार्मूला जो है वो लगा कर आप वैल्यूज़ वगैरह निकालते हैं। इसमें जो है वो स्टूडेंट्स का डाटा दे सकते हैं, उसमें आप कह सकते हैं इनकी ग्रेडिंग करें, सम का फार्मूला यूज़ करते हुए जो मार्क्स हैं 4-5 सब्जेक्ट के उनको जमा करें, ऐड करें। उसके अलावा एवरेज का कह सकते हैं, परसेंटेज का कह सकते हैं, और इसके अलावा इफ़ फार्मूले का कह सकते हैं। जैसे कि हम कह दें कि कोई नंबर है उसको हमने चेक करना है इवन है या ऑड है। या ग्रेडिंग के बारे में कह सकते हैं, अगर स्टूडेंट के मार्क्स जो है वो 70 या 70 से ज़्यादा है तो उसको ग्रेड जो है वो जनाब ए ग्रेड प्लस ग्रेड दे दे, या 70 है तो बी दे दे, 60 हैं तो 60 प्लस हैं तो उसको सी ग्रेड दे दे। इसी तरह फिर काउंट का फार्मूला है, काउंट इफ़ है, ये इसमें कह सकते हैं कि ये फार्मूला यूज़ करें। उसके अलावा जीएसटी जनरल सेल टैक्स वो 17% या 15% ये भी आया हुआ क्वेश्चन, ये भी कह सकते हैं कि ये नाप डाटा है, इस पर आप जीएसटी अप्लाई करें फार्मूले को यूज़ करते हुए। फिर ग्राफ्स हैं। उसके अलावा चार्ट इसमें मुख्तलिफ होते हैं कि ईयर्स का डाटा दिया हुआ उसमें आपको कह देंगे ये ग्राफ जो है वो चार्ट या ग्राफ जो है वो ड्रा करें इसको, इस डाटा को देखते हुए जो आपको डाटा दिया गया होगा। तो ये इसमें माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में ये चीज़ें डिस्कस होती हैं। उसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है, इसमें आपको कह सकते हैं न्यू स्लाइड बनाएं, उसमें टाइटल सब टाइटल दें, ट्रांजिशन का कह सकते हैं, एनिमेशन का कह सकते हैं। उसके अलावा इसमें ये होता है कि पिक्चर है वो ऐड करवा सकते हैं, या कोई टेक्स्ट ऐड करवा के उस पर जो है वो कुछ चीज़ कह सकते हैं परफॉर्म करें। उसमें आप जो है वो बोल्ड करवा सकते हैं टेक्स्ट को, या उसके अलावा को और ऑपरेशन जो है वो परफॉर्म हो सकता है स्लाइड्स का, या लेआउट का कह सकते हैं कि ये स्लाइड्स का जो लेआउट है वो ये कर दें, कुछ इस टाइप का कर दें। तो मतलब ये इस तरह से आपका प्रोफिशिएंसी 30 नंबर का टेस्ट होगा। तो आप लोग जो है वो इस चीज़ को माइंड में रखते हुए आपने हर चीज़ को इसमें गो थ्रू करना है। या आपको कह सकते हैं स्लाइड व्यू का, मतलब इसमें डिफरेंट ऑप्शन है, तो आप सब ऑप्शन जो है वो उसको कर लें। तो जितने भी ऑप्शन हैं तो वो फिर आपसे बाद में ये होता है कि जितना भी आपने काम किया होता है वो आपसे कहेंगे कि आप जो है वो प्रिंट करें इसको। आपने प्रिंट पे क्लिक करना है तो आपका जितना भी तीनों पे डाटा हुआ होगा वो प्रिंट होके आ जाएगा। टाइपिंग का इन्होंने जो है वो इस तरह से प्रिंट करवा लिया था तब हमसे, तो वो डाटा रोल नंबर वगैरह दे के आपका डाटा प्रिंट करवा लीजिएगा। बहुत शुक्रिया दोस्तों। अगर क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में ज़रूर आगा करें। अस्सलाम वालेकुम जी, अल्लाह हाफिज़।